क्या आपने एक ऐसा पक्षी देखा है जो इंसानों की तरह आवाज निकाल सकता है? यहाँ हम तोते की बात नहीं कर रहे। आपको बता दें कि रेवंस नाम का एक ऐसा ही पक्षी है जो इंसानों की तरह आवाज निकाल सकता है। नंबर 2, क्या आपको पता है दुनिया भर में करीब 59 अरब से ज्यादा लोग इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। नंबर 3, दुनिया की सबसे पहली वेबसाइट यह है जिसे टिम बर्नर्स-ली ने बनाया था, जिसे साल 1991 में सभी के लिए खोल दिया गया था। ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब